महिला ने शिव जी को प्रसन्न किया। शिव जी प्रसन्न होकर बोले, एक वरदान मांगो। महिला ने कहा, मुझे 3 चाहिए। तो शिव जी बोले, दिया, लेकिन एक शर्त पर, तुम्हें जो दूंगा उसका 10 गुना मैं तुम्हारी सास को दूंगा। शिव जी को लगा कि महिला आनाकानी करेगी, पर महिला ने कहा, चलेगा। पहला वरदान, मुझे भरपूर संपत्ति दे दो। सास को 10 गुना मिली। दूसरा वरदान, मुझे सबसे सुंदर बना दो। सास 10 गुना सुंदर हो गई। तीसरा वरदान, मुझे एक हल्का सा हार्ट अटैक दे दो। सास को 10 गुना ज्यादा झटका लगा। सास सीधे ऊपर निकल ली और सब बहुरानी का हो गया। तब से शिव जी त्रिशूल लेकर उस व्यक्ति को ढूंढ रहे हैं जिसने कहा था कि औरतों का दिमाग घुटने में होता है।